तो मैं इसी के साथ मैं आपको कुछ बोलना चाहूँगा और इस बात को मेरे लिए हमेशा जीवन में उतार करके रखना। मैंने इसको बहुत माना है, मेरे लाइफ में बहुत महत्वपूर्ण रहा है ये, और आप भी इसको फॉलो करना। हो सके तो अपने स्टडी टेबल पर लिख करके इसको चिपका लेना कि जैसी सोच रखोगे वैसी स्थिति आ जाएगी। ध्यान से सुनना मेरी बात को, कि जैसी सोच रखोगे वैसी स्थिति आ जाएगी। जैसी स्थिति चाहते हो वैसी सोच रखो। अगर मेरे भाई आईएएस बनना चाहते हो ना, तो आईएएस वाली सोच रखनी पड़ेगी तुम्हें यहाँ पे, ठीक है? ध्यान रखना इस बात का।